સુરતના શિવશક્તિ ટેક્સટાઇલ માર્કેટના બેઝમેન્ટમાં પચીસ ફેબ્રુઆરી રોજ આગની ઘટના બની હતી જે બાદ ગત રોજ સવારે સાત વાગ્યાના અરસામાં ફરી ભીષણ આગ લાગી હતી લગભગ ચોવીસ કલાકથી વધુ સમય પસાર થયો હોવા છતાં પણ આગ બેકાબુ છે ફાયર ફાઈટર દ્વારા સતત પાણીનો મારો ચલાવવામાં આવી રહ્યો છે આ વિકરાળ આગમાં ચારસો પચાસ દુકાનો બળીને ખાખ થઈ ગઈ છે અને વેપારીઓને કરોડો રૂપિયાનું નુકસાન થયું છે इसको मेजर कॉल घोषित किया गया है कॉर्परेशन का तंत्र पुलिस का तंत्र और कलेक्टर का तंत्र मिल के काम रहे है। पूरे सूरज में से को मोबालाइज किया गया है, है। मेडिकल की टीम एम्बुलेंसेज वगैरह सभी को स्टैंड पे रखा गया है इलेक्ट्रिक कटर्स गैस कटर्स भी मोबालाइज किए हैं और इन फायर के व्हीकल्स का वाटर टैंकर्स का मूवमेंट यहाँ पे व्यवस्थित रहे उसके लिए पुलिस के साथ में कोऑर्डिनेशन किया गया है और ट्रैफिक लॉ एंड ऑर्डर उन सबको सुनिश्चित किया गया है अंदर टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो गया मेटेरियल बहुत ज्यादा था इस वजह से और पूरी नाइट हॉल नाइट जो है सुबह आठ बजे कॉल आया था आठ साढ़े बजे तब से अभी तक लगी हुई है पूरी फायर फाइटिंग की टीम और अंदर पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो गया स्ट्रक्चर भी स्टेबिलिटी का कोई अंदाजा नहीं है किस तरह की है इसलिए हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म यूज करके और बाहर से पानी मारा जाएगा